अगर आपको भी मौसम बदलने के साथ बहुत ज़्यादा ज़ुकाम होता है, तो आप उसे 1 दिन में यानी कि 24 घंटे में ख़त्म कर सकते हैं, जहाँ 3, 5 और 7 दिन आपको इंतज़ार नहीं करना है। बहुत सिंपल है, आपको क्या करना है, आपको लेना है आधा चम्मच अजवाइन, 1 तेजपत्ता, 2 इलायची, 1 लौंग और 2 गोल काली मिर्च। आधा कप पानी में उसे उबालना है, अच्छे से उसका काढ़ा बनाना है। जब वो इतना सा सिप रह जाए यानी कि एक शॉट रह जाए, तो उसमें आपको डालना है आधा चम्मच नींबू और सोने से पहले लेना है। आप देखिएगा कि 1 दिन में आपका कोल्ड यूं गायब हो जाएगा।